कैचर ने जैसे सुरंग में हाथ डाला उसके बाद तो कैचर तेजी से टंकी में चढ़ने लगा उसको पकड़ने के लिए, लेकिन तभी नाइट विजन कैमरे में कैद हुआ अदृश्य जीव की चमकती आंखें। आज जहाँ जहाँ सुरंग बनाया गया था उसकी सारी मिट्टी को निकाल दिया और झाड़ियों को भी साफ करवा दिया। आज सारे बच्चों को सॉफ्ट फूड के साथ धूप में रख दिया ताकि उनको विटामिन डी मिल सके। आज जब मैंने कैमरे की रिकॉर्डिंग देखी तो कोई चीज जिसकी चमकती आंखें दिखी जो कि कुछ कर रहा था काफी तेजी से, और इसलिए रात को हमने कैचर को बुलाया ताकि वो उसको पकड़ सके। रात को जब हम कैचर को लेकर पहुंचे तो फिर किसी ने वहाँ पे सुरंग बनाया था और कैचर ने उस सुरंग में जैसे हाथ डाला तो उसको कुछ महसूस हुआ और डर की वजह से उसने अपना हाथ वहाँ से निकाल लिया और हमने कुछ देर तक सुरंग से दूरी बनाई और वहाँ पर वेट करने लगे। तभी कोई चीज तेजी सुरंग से निकलकर पेड़ में से सीधा दूसरी तरफ भाग गई और जब हमने उस सुरंग को खोदा तो उस जीव ने सुरंग के अंदर इसको खाकर छोड़ दिया था। और अचानक से टंकी के पास किसी की आवाज आने लगी और जब कैचर टंकी के ऊपर चढ़ा तो कोई जीव छलांग लगाकर दूसरी तरफ भाग गया था। कुछ दिन पहले मोंकू ने कौन सी पर्ची उठाई थी और उस पर्ची में क्या लिखा था जल्दी आपके सामने आने वाला है।